हेलो फ्रेंड्स, वेलकम बैक टू माय चैनल आरव जोन। आज की वीडियो है बहुत ही इंफॉर्मेशनल क्योंकि मैं आपको बताऊंगा आज बहुत ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स। सो लेट्स बिगिन। फर्स्ट, ग्रीन नंबर प्लेट। फ्रेंड्स, आपने कभी नोटिस किया है कि कुछ कार्स की नंबर प्लेट ग्रीन कलर की होती है? आपने कभी सोचा है ऐसा क्यों है? ऐसा इसलिए है क्योंकि ये इको फ्रेंडली व्हीकल्स होते हैं। जैसे कि इंडिया में इलेक्ट्रिक व्हीकल्स तो लॉन्च हो ही चुके हैं, तो इन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को ग्रीन नंबर प्लेट अलॉट की गई है। प्राइवेट व्हीकल्स की ग्रीन नंबर प्लेट पर व्हाइट डिजिट्स और कमर्शियल व्हीकल्स की ग्रीन नंबर प्लेट पर येलो डिजिट्स होती है। सेकंड, लेफ्ट हैंडेड पीपल। फ्रेंड्स, एक स्टडी के अकॉर्डिंग इस वर्ल्ड की 10% पॉपुलेशन लेफ्ट हैंडेड है और अबाउट 1% लोग ऐसे हैं जिनके दोनों हाथ में इक्वल एबिलिटी होती है। आपको याद होगा 3 इडियट्स मूवी में वायरस अपने दोनों हाथों से लिख सकता था। सो फ्रेंड्स, अमिताभ बच्चन, सचिन तेंदुलकर और करण जौहर कुछ ऐसे फेमस पर्सनैलिटीज है जो कि लेफ्ट हैंडेड है। थर्ड, पेन टेस्टिंग। फ्रेंड्स, कभी आपने सोचा है कि जब भी आप स्टेशनरी शॉप पर पेन खरीदने जाते हैं तो पेन टेस्टिंग के लिए आप क्या लिखते हैं? फ्रेंड्स, एक स्टडी के अकॉर्डिंग 97% लोग पेन टेस्टिंग करते समय अपना नाम लिखना पसंद करते हैं। पर लोग ऐसा करते क्यों हैं? ऐसा इसलिए है क्योंकि अपना नाम लिखने में मिनिमम पॉसिबल एफर्ट लगता है। फोर्थ, स्नीजिंग। क्या आप जानते हैं कि अपनी आंखें खोलकर छींकना इम्पॉसिबल है? फ्रेंड्स, छींक आने पर हमारी बॉडी का मैकेनिज्म कुछ इस तरह काम करता है कि जब हमारी बॉडी हमारे ब्रेन को स्नीजिंग का सिग्नल भेजती है तभी ब्रेन हमारी आईज को क्लोज करने का सिग्नल सेंड करता है। फिफ्थ, गूगल स्फीयर। फ्रेंड्स, गूगल वेब पेज तो आप सबने देखा ही होगा। अब हम चलते हैं गूगल स्फीयर की तरफ। इस पेज पर जब हम क्लिक करते हैं तो इसके सभी लिंक गूगल के अराउंड फ्लोट करने लगते हैं और इनकी स्पीड आप अपने माउस से कंट्रोल कर सकते हैं। है ना फ्रेंड्स, अमेजिंग। फ्रेंड्स, आई होप कि ये मेरी वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आप चाहते हैं कि मैं ऐसी और फैक्ट्स आपको बताऊं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और लाइक करें। थैंक यू।